तो पता ही नहीं चलता। मैं यही कह रही हूँ ना, उस्ताद उस्ताद है, हम उस्ताद की इज्जत करेंगे ना, हम कामयाब होंगे। रश देख रहे तू पार्क में कैसा बढ़ गया, और अपन जा रहे हैं। रश बढ़ा और अपन जा रहे हैं। आज तो 2 बजे बंद होगा, वैसे 1 बजे की टाइमिंग थी। खिजर कहाँ गया? आए देखो भाग रही हो गए। कोशिश कर तो खिजर का मोबाइल ले ले, मामा का। बाजी इतना कुछ हंसी मजाक भी करती है, पता है मुझे, पता है, और बातें भी करने देती है, लेकिन अगर आप इसके साथ टेढ़े चलोगी तो आपके साथ वो बहुत टेढ़ी है, फिर वो किसी की नहीं। आज मैं होमवर्क भी करके आ तो शाबाशी देती, तो सही है ना, हम बाजी के हिसाब से चलेंगे। दोस्त भी थोड़े बन गए। ये तो बोल लगी बनाना शुरू कर। रोहिणी जाग आता है इन लोग। नहीं भाई छोड़ दे, मुदस्सिर छोड़ दे यार। हाथ लगा, हाथ लगाओ इधर। नाले मर गया था ना। बैठते कैसे मुन्ना? बैठ किधर है?